हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक आपके अपने चैनल लर्न इंग्लिश इजीली में। हाउ आर यू ऑल? आई होप यू ऑल आर फाइन। जैसे कि आपको पता है, मैं रोज़ आपके लिए कुछ न्यू वर्ड और न्यू टॉपिक लाती हूँ। आज भी मैं आपके लिए कुछ न्यू वर्ड और टॉपिक लाई हूँ। सो लेट्स जंप इनटू द वीडियो। टुडेज टॉपिक इज लिंकिंग वर्ड्स एंड कनेक्टर्स दैट वी यूज़ इन आवर डेली लाइफ। आज की वीडियो में हम कुछ लिंकिंग वर्ड्स और कनेक्टर्स लर्न करेंगे विद द मीनिंग और उनके एग्जाम्पल के साथ, जो हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स जंप इनटू द वीडियो। सो गाइस, हमारा फर्स्ट सेंटेंस है इवन इफ। इसका मीनिंग है भले ही या हो या ना हो। एग्जाम्पल है इवन इफ रेन्स बट आई एम गोइंग टू नैनीताल टुमारो। Even if it rains, but I'm going to नैनीताल tomorrow. बारिश हो या ना हो, लेकिन कल मैं नैनीताल जा रहा हूँ। बारिश हो या ना हो, लेकिन कल मैं नैनीताल जा रहा हूँ। सेकेंड एग्जाम्पल है Even if you insist on buying bike, but I am not going to buy it. Even if you insist on buying bike, but I am not going to buy it. भले ही तुम बाइक खरीदने की जिद कर रहे हो, लेकिन मैं इसे खरीदने नहीं वाला। भले ही तुम बाइक खरीदने की जिद कर रहे हो, लेकिन मैं इसे खरीदने नहीं वाला। सो गाइस, नेक्स्ट वर्ड है इन द सेम वे। इन द सेम वे मीनिंग है एक ही तरीके से, एक ही तरीके से। एग्जाम्पल है यू डोंट लुक एट दैट गर्ल इन द सेम वे एज यू लुक एट योर सिस्टर। You don't look at that girl in the same way as you look at your sister. तुम उस लड़की को इस तरह से नहीं देखते हो जैसे तुम अपनी बहन को देखते हो। तुम उस लड़की को उस तरह से नहीं देखते हो जैसे तुम अपनी बहन को देखते हो। सेकेंड एग्जाम्पल है People are not behaving in the same way as they used to behave before lockdown. People are not behaving in the same way as they used to behave before lockdown. जिस तरह से लोग लॉकडाउन से पहले व्यवहार किया करते थे, उस तरह से आजकल व्यवहार नहीं कर रहे हैं। जिस तरह से लोग लॉकडाउन से पहले व्यवहार किया करते थे, उस तरह से आजकल व्यवहार नहीं कर रहे हैं। सो दैट, इसका मीनिंग है ताकि। ताकि एग्जाम्पल देखते हैं आई डोंट स्कोल्ड किड्स सो दैट दे डोंट गेट स्पॉइल्ड। आई डोंट स्कोल्ड किड्स सो दैट दे डोंट गेट स्पॉइल्ड। मैं बच्चों को नहीं डांटता हूँ ताकि वे बिगड़े ना। मैं बच्चों को नहीं डांटता हूँ ताकि वे बिगड़े ना। सेकेंड एग्जाम्पल देखते हैं आई स्लेप्ट अर्लियर लास्ट नाइट सो दैट आई कुड गेट अप अर्लियर इन द मॉर्निंग। आई स्लेप्ट अर्लियर लास्ट नाइट सो दैट आई कुड गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग। कल रात में जल्दी सो गया था ताकि सुबह जल्दी उठ सकूँ। कल रात में जल्दी सो गया था ताकि सुबह जल्दी उठ सकूं। इन टर्म्स ऑफ। इन टर्म्स ऑफ इसका मतलब है के संबंध में, के संबंध में। एग्जाम्पल है इन टर्म्स ऑफ कुकिंग फूड माई सिस्टर इज एन एक्सीलेंट कुक। इन टर्म्स ऑफ कुकिंग फूड माई सिस्टर इज एन एक्सीलेंट कुक। खाना बनाने के संबंध में मेरी बहन एक अच्छी रसोइया है। खाना बनाने के संबंध में मेरी बहन एक अच्छी रसोइया है। फर्दरमोर। फर्दरमोर इसका मीनिंग है साथ ही साथ या इसके अलावा, इसके अलावा। एग्जाम्पल है आई डोंट वॉन्ट टू गो देयर फर्दरमोर आई डोंट हैव टाइम सो। आई डोंट वॉन्ट टू गो देयर फर्दरमोर आई डोंट हैव टाइम सो। मैं वहाँ नहीं जाना चाहता, साथ ही साथ मेरे पास इतना टाइम भी नहीं है। मैं वहाँ नहीं जाना चाहता, साथ ही साथ मेरे पास इतना टाइम भी नहीं है। सेकेंड एग्जाम्पल है शी स्माइल्ड एट मी फर्दरमोर शी वॉन माई हार्ट। शी स्माइल्ड एट मी फर्दरमोर शी वॉन माई हार्ट। वह मुझे देखकर मुस्कुराई और साथ ही साथ उसने मेरा दिल भी जीत लिया। वह मुझे देखकर मुस्कुराई और साथ ही साथ उसने मेरा दिल भी जीत लिया। स्पेशली। स्पेशली इसका मतलब है खास या विशेष तौर पर, विशेष तौर पर। एग्जाम्पल है I specially asked you for dancing with me among 5 girls. I specially asked you for dancing with me among 5 girls.
5 लड़कियों में से मेरे साथ डांस करने के लिए मैंने विशेष तौर पर तुमसे पूछा। 5 लड़कियों में से मेरे साथ डांस करने के लिए मैंने विशेष तौर पर तुमसे पूछा। However इसका मतलब है फिर भी, जैसे भी या कितना भी। एग्जाम्पल है You have lost your respect, however you do great job. You have lost your respect, however you do great job. तुम कितने भी अच्छा काम कर लो लेकिन तुमने अपनी इज्जत खो चुके हो। तुम कितना भी अच्छा काम कर लो लेकिन तुम्हें अपनी इज्जत खो चुके हो। नेक्स्ट वर्ड है एज मैटर ऑफ फैक्ट। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट इसका मतलब है सच तो ये है कि, सच तो ये है कि। एग्जाम्पल है एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ही इज़ पुअर बट ऑनेस्ट। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ही इज़ पुअर बट ऑनेस्ट। सच तो ये है कि वह गरीब है लेकिन ईमानदार है। सच तो ये है कि वह गरीब है लेकिन ईमानदार है। आज के लिए बस इतना ही। कल मिलेंगे न्यू वर्ड और न्यू टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैव अ नाइस डे।